अपने मोबाइल में रिंगटोन सेट करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से कोई भी मनपसंद वाला, तो आप उसे सेट कर सकते हैं। अगर किसी भी कंपनी का अगर आप मोबाइल चलाते हैं, सिम चलाते हैं, तो आप उसमें आसानी से सेट कर सकते हैं मनपसंद वाला। यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा यूट्यूब ओपन हो चुका है और यहाँ पे हम लिखेंगे रिंगटोन और सॉन्ग लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि ये सब रिंगटोन आ जाएगा, ठीक है। और ये सब अच्छा रिंगटोन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसे सेट करना काफ़ी आसान है, आप अपने फ़ोन में सेट कर सकते हैं। मैं दो तरीका बताऊंगा कि कैसे आपको सेट करना है। तो आपको इधर से बाहर आ जाना है और बाहर आने के बाद आपके फ़ोन में सेटिंग ऐप होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा रिंगटोन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और पहला ऑप्शन ये है कि आपके फ़ोन में रिंगटोन है वो सब यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये पहला ऑप्शन है, ये सब रिंगटोन है, ठीक है। रिंगटोन गाना है, उसे सेट करने के लिए आपको यहाँ पे प्लस का ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। तो आप यहाँ से जो प्लस का ऑप्शन है, यहाँ से आप कोई भी गाना या सॉन्ग सेट कर सकते हैं रिंगटोन वाला। और ये सब है, ये सब रिंगटोन है, ये फ़ोन में का है जो बजता है, ठीक है। तो इसको सेट करने के लिए आप किसी भी बगल में जो गोला सर्कल है उस पर क्लिक करेंगे, सेट हो जाएगा, ठीक है। और सॉन्ग सेट करने के लिए, रिंगटोन गाना सेट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो रिंगटोन हमने बता दिया। अब सॉन्ग सेट करने के लिए यहाँ पे प्लस का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे फ़ोन में जितने सारे रिंगटोन है जो हमने डाउनलोड करके यूट्यूब से रखा है या दूसरे जगह से भी डाउनलोड करके हमने रखा है, वो सब यहाँ पे दिखाई देगा। तो उसके बगल में गोला सर्कल है यहाँ पे, तो हम इस पर क्लिक करेंगे किसी एक पे और यहाँ पे गाना बज रहा है, देख सकते हैं। यहाँ पे सुनाई भी देगा, मैं आवाज़ बढ़ा देता हूँ और यहाँ पे थोड़ा सा आपको सुनाई दिया होगा। उसके बाद यहाँ पे ऊपर डन करने का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेट हो गया है, देख सकते हैं। सिम 1 पे, सिम 2 पे इसी प्रकार आप क्लिक कीजिएगा और रिंगटोन सेट करना होगा तो रिंगटोन सेट कीजिएगा। अगर गाना सॉन्ग या कोई भी डाउनलोड करके रखे हैं उसे सेट करना चाहते हैं तो प्लस पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। तो फिर से हम प्लस पे क्लिक करेंगे और दोनों सिम पे हम सेट कर देंगे। तो पहले सेट कर चुके हैं, अब दूसरे पे सेट करने के लिए फिर से उसके बगल में जो गोला सर्कल है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे बज रहा है गाना, देख सकते हैं। उसके बाद डन करेंगे और डन करने के बाद सिम 1 पे और सिम 2 पे सेट हो गया है। तो हम इधर से बाहर आएंगे थोड़ा सा और रिंगटोन में आप देखेंगे कि सिम 1 में सेट हो चुका है, सिम 2 में सेट हो चुका है और दिखा रहा है यहाँ पे कि आपने गाना सेट किया है रिंगटोन वाला। तो आपको इधर से बाहर आ जाना है और इसी प्रकार आपके फ़ोन में ये वाला जो ऑप्शन है सेटिंग का, ये होगा, ठीक है। आप वहाँ से जाकर सेट कर सकते हैं आसानी से, जो मैं तरीका इस वीडियो में आपको बताया हूँ। तो लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं तो लाइक कीजिए और साथ में सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। जो भी लोग रिंगटोन सेट करना चाहते हैं और रिंगटोन गाना सेट करना चाहते हैं, दोनों एक ही वीडियो को देखकर सेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आप इसी प्रकार हमसे जुड़े रहिएगा। थैंक यू सो मच।